सेल्फी के चक्कर में ट्रेन से कटकर युवक की गई जान। अजूवा कौशाम्बी सैनी कोतवाली क्षेत्र के नगर पंचायत अजूवा के पास स्थित भैरम बाबा के पास दिल्ली हावड़ा मार्ग पर खंभाना 89114/16 डाउन लाइन पर एक युवक की ट्रेन की टक्कर से मौत हो गई है। जानकारी के अनुसार ग्राम सभा धुमाई निवासी राजकुमार उम्र लगभग 23 वर्ष पुत्र छेदू रैदास भैरम बाबा में लगने वाले विशाल मेला देखने आया था। रेलवे ट्रैक पार करते समय ट्रेन की चपेट में आ गया, जिससे राजकुमार की दर्दनाक मौत हो गई। सूचना पर परिजन मौके पर पहुंच गए। माता पिता परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। वहीं कुछ प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया मृतक के साथ एक दो युवक और थे। ट्रेन आने की सेल्फी ले रहे थे। सुपरफास्ट ट्रेन उड़ीसा संपर्क क्रांति ट्रेन की टक्कर से युवक दूर जा गिरा और युवक की मौके पर ही मौत हो गई है। सूचना पर सैनी कोतवाली पुलिस मौके पर पहुंचकर शव कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम को भेज दिया है। स्टार न्यूज़ सच तक की ब्यूरो रिपोर्ट।